अरे यार बड़ी गर्मी हो रही है आज तो। पापा चलो ठंडी ठंडी आइसक्रीम खाने चलते हैं। ओके, पास में ही दुकान है, चलो चलते हैं। ये अंकल ये वाली आइसक्रीम कितने की है? बेटा 50 रुपए की है। बेटा इतने पैसे नहीं है, 20 वाली ले लो। ओके पापा। ये कितने की है? 30 रुपए की। पापा अब क्या करे? बेटा एक काम करो, रहने दो, मैं तुझे घर पर इससे भी अच्छी आइसक्रीम बना कर दूंगा। सबसे पहले एक बर्तन में क्रीम लेता हूँ और इसे मिक्स कर लेता हूँ। पापा ये लो चॉकलेट भी डाल दो इसमें। ओके ला दे बेटा। चलो अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेता हूँ। चलो हो गया। अब आइसक्रीम के सांचों में मैंगो रखकर आइसक्रीम स्टिक को लगाकर इसके अंदर इसे भर देता हूँ। पापा देखो ना, अब तक किसी ने भी लाइक नहीं किया। बेटा सब लोग लाइक कर देंगे। अब इसको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देता हूँ। चलो फाइनली आइसक्रीम बन गई। ये लो बेटा आइसक्रीम खाओ। पापा ये तो बहुत टेस्टी है।